हे गाइस, आप लोग देख सकते हो मेरे हाथ में जो है पोको M3 है मेरा, तो विद बॉक्स से तो रिसीव हुआ। तो आप लोग देख सकते हो भाई फ़ोन भी है, बिल भी है मेरे हाथ में, बाकी डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी। तो आप लोग देख सकते हो ब्लैक कलर में मुझे जो है रिसीव हुआ था। तो देख सकते हो आप लोग बिल। तो आपको सब कुछ बताऊँगा, वीडियो काफ़ी अमेजिंग होने वाली है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना। तो सबसे पहले बता देता हूँ, ये जो फ़ोन है मैंने कैशिफाई सुपरसेल ऐप से परचेज़ किया। और आपको नहीं पता सुपरसेल ऐप के बारे में तो वीडियो को एंड तक देखना, आपको उसमें मिल जाएगा। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आगे मेरे 73 नंबर दिख रहा है, वहाँ पर मैसेज कर देना और मेरे पूरे चैनल आगे चेक कर लेना, आपको उसमें आ जाएगा। तो ये जो फ़ोन है मुझे 3,794 रुपये पड़ा टोटली मिला के, सारी डिलीवरी वगैरह सब चार्जेस मिला के मुझे 3,794 रुपये पड़ा। तो चलो फटाफट इसको अनबॉक्स कर देते हैं। तो C- ग्रेड में था, 628 वेरिएंट में था और मुझे डिलीवर्ड हो गया था, डिलीवरी लिखा मार्क आ गया। तो आप लोग देख सकते हो। तो चलो फटाफट इसको अनबॉक्स करते हैं, दिखाता हूँ आपको कैसे रहने वाला है, कंडीशन कैसी थी एंड क्या कुछ ओरिजिनल था। तो आपको सब कुछ पता लगेगा। गाइस, आपको कोई भी क्वेश्चन पूछना हो या आपको कोई भी फ़ोन ऑर्डर कराना हो तो 73 से आपको नंबर दिख रहा हो, वहाँ पे मैसेज कर सकते हो। कोई भी डाउट हो फ्रीली पूछ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और आप लोग पैकेजिंग वगैरह भी देख सकते हो भाई कितनी सिक्योर होती है, ताकि पार्सल को हल्का सा भी डैमेज वगैरह कुछ भी ना आए शिपिंग के दौरान। तो आप लोग देखते हो, हम ये मैनुअल वगैरह है साइड में, इसको देखते हैं। तो बाकी देख सकते हो भाई डब्बा आ चुका अपने हाथ में। सबसे मेन है फ़ोन भाई, इसमें मुझे फ़ोन के अंदर क्यूसी रिपोर्ट मैंने बेस्ट थी, तो मैंने अपने लिए ऑर्डर किया था। तो मुझे इस फ़ोन का मैंने पहले चला रखा है, बट किसी रीज़न से मैंने सेल कर दिया था वो फ़ोन, तो मैंने दोबारा परचेज़ कर लिया घर वालों के लिए। तो चलो फटाफट आपको आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो भाई काफ़ी अमेजिंग फ़ोन था ये वाला, काफ़ी अमेजिंग फ़ोन है। और बाकी अभी इसको साइड रख देता हूँ, आपको बिल दिखाता हूँ। सबसे पहले तो देख सकते हो आप लोग भाई बिल, देख सकते हो भाई बिल आप लोग। C- ग्रेड में था, ब्लैक कलर में रिसीव हुआ है, 3,725 रुपये दिखा रहा होगा। 69 जो डिलीवरी चार्जेस है वो इसमें इंक्लूड नहीं होता, तो 69 रुपीज़ अलग से मान लेना आप लोग। बाकी देख सकते हो आप लोग, कंडीशन देख सकते हो फ़ोन की कितनी ही प्यारी लग रही है। कुछ भी इसमें कोई भी दिक्कत नहीं थी, स्क्रीन वगैरह एंड बैक वगैरह सब कुछ ओजी था। एंड स्पीकर भी एकदम आपको मिल जाए, आके देखने को मिल जाएगा कैसे चल रहे हैं स्पीकर वगैरह भी। तो देख सकते हो आप लोग भाई, कंडीशन वगैरह भी एकदम ओके रिपोर्ट है, देख सकते हो भाई आप लोग। स्टिकर्स भी लगे हुए हैं कैशिफाई के साइड में। बाकी फ़ोन भी ऑन हो चुका है प्रॉपरली, देख सकते हो आप लोग भाई। भाई एक नंबर फ़ोन है आज भी भाई, इसमें गेमिंग वगैरह एंड कैमरा वगैरह काफ़ी कुछ सब कुछ एकदम बढ़िया चलता है। बस एक ही ड्रॉबैक है जो कि ये 4G है, 5G नहीं है ये। बाकी सब कुछ एकदम जो भाई आपको 20,000 के फ़ोन में मिलेगा वो सब कुछ आपको इसके अंदर मिल जाएगा, बस एक 5G नहीं मिल पाएगा। बाकी सब कुछ एकदम ओके रिपोर्ट रहेगा, गेमिंग वगैरह भी एकदम स्मूथ वगैरह चलती है। तो आगे गेम प्ले भी देख लेना आप लोग मेरा भाई। काफ़ी टाइम बाद मैंने दोबारा खेली थी तो गेम, तो थोड़ा लो ही गेम प्ले है मेरा, इतना भी कोई खास नहीं है। बाकी देख सकते हो भाई फ़ोन भी ऑन हो चुका है प्रॉपरली। गाइस, फिंगरप्रिंट वगैरह सब कुछ एकदम प्रॉपरली वर्किंग थी। ये तो वॉइस रिकॉर्डिंग में भाई बाद में कर रहा हूँ, मैं बाद में करता हूँ वॉइस रिकॉर्ड। तो देख सकते हो ऐपों को साइड कर देते हैं भाई, कितने सारे ऐप खोल रखे हैं कैशिफाई वालों ने, देख सकते हो आप लोग भाई। कैमरा वगैरह भी दिखा दूँगा मैं आप लोगों को, अभी दिखा देता हूँ कैमरा वगैरह। तो गाइस, अगर चैनल पर नए आ रहे हो और वीडियो अब तक भाई देख रहे हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, एक प्यारा सा कमेंट कर देना भाई कहाँ से हो आप लोग एंड वीडियो कैसी लगती है आप लोगों को, आप प्यारा सा कमेंट करके बता सकते हो मुझे। और जो भी भाई नए आ रहे हैं, जिन भाई को नहीं पता सुपरसेल ऐप के बारे में, तो कैशिफाई का बिजनेस प्लेटफॉर्म है, तो जो कि मैं दोबारा बता दूंगा। तो पहले मैं आपको कैमरा सैंपल दिखा देता हूँ, फ़ोटोज़ वगैरह सैंपल। तो देख सकते हो भाई, क्वालिटी देख सकते हो भाई कैमरे की कितनी ही प्यारी है, डिटेल्स वगैरह एकदम प्रॉपरली आ रही है। तो काफ़ी अच्छा कैमरा भाई, आज भी इसका जैसे पहले था 3 साल पहले जो कैमरा था वही सेम है। तो मैंने 11th में चलाया था भाई इस फ़ोन को, 11th-12th में, तो मम्मी का था तो मैंने वही चलाया था। तो देख सकते हो आप लोग भाई, एकदम ओके रिपोर्ट है भाई आज ही फ़ोन। भाई बैकग्राउंड में थोड़ा शोर आ रहा है, उसको इग्नोर करना आप लोग। तो देख सकते हो भाई। चलो भाई, इसको अबाउट सेक्शन में दिखाता हूँ मैं आप लोगों को इस फ़ोन का। तो देख सकते हो 128 GB में स्टोरेज वगैरह देख सकते हो आप लोग भाई। वैसे अगर वीडियो पसंद आए तो भाई जरूर से लाइक कर देना एंड वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी देख सकते हो भाई, चलो इसको फ्री फायर का गेम प्ले दिखाता हूँ। फ्री फायर के गेम प्ले एंजॉय करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड कोई भी डाउट हो तो 37 आपको नंबर दे रहा हूँ, मैसेज कर सकते हो। तो गेम प्ले एंजॉय करो, तब तक के लिए बाय गाइस।
मिलते हैं नेक्स्ट अनबॉक्सिंग वीडियो में। Over the edge, feel like I'm floating through the air. Free Fire India is set in a virtual world. It's not based. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. Story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall. Fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The
story's over now, I must conclude.